सही बात है। लग रहा तेज बारिश हुई। आप कहाँ से पैसा दे के रहे? पैसा है कि पैसा? अरे वो वही के क्या मतलब? तो बताते हो चाहे कि पैसे चाहे जितने पड़े हों। ये तो कहा बना देना बेचारे आके, नहीं कॉलोनी वाले तो इधर मस्ती ही वो करते रहे कि नहीं या नहीं वो नहीं, मतलब दुनिया भर का वो लोगिया सब वो बस वो हाँ पैसा नहीं देते हो। बरसात तो जल्दी बन गई थी। धन्यवाद, जल्दी आ गए हम लोग मंदिर। आज हम लोग ऑटो से दिया चलो। धन्यवाद। अभी वीडियो बना रहे हैं। तो हम लोग आज भाभी के ऑटो से आ गए हैं दिया जलाने। हाँ अंदर आ जाओ। अच्छा भैया आ रहे हैं। हाँ दर्शन कर लें जब यहाँ तक आए। अरे भात का धो क्या चाहिए, वो पड़ा था ना, ये ले गीला है। आटा के हम चिपक गए उनमें क्या थोड़ा। ठीक हम जा रहे हैं। हाँ ठीक है तो वो आगे जाएंगे। हाँ आगे ये यार मैं बाती तो हम नहीं लावा है ना। हैं? यही सब थोड़ा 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 करके निकाल लो। आटा लाए। अरे हम सब कुछ रखा लेकिन हम इनका नहीं हुआ, थोड़ी थोड़ी बस ध्यान नहीं दिया हमको। जय श्री कृष्ण शाम तो लागत लड़की की है ना, बहुत मुश्किल से जाएगी। अरे पानी पड़ गया ना। जल रही